हेलो पेरेंट्स, वेलकम टू माय चैनल G2 जीनियस ग्रंथ। आज हम देखेंगे फोनिक साउंड्स ऑफ लेटर A to Z। हिंदी में जो लेटर की जो साउंड होती है उसको हम हिंदी में सीखेंगे। आजकल फोनिक साउंड बहुत ज़रूरी हो गया है स्कूल्स में, क्योंकि बच्चों को अब A फॉर एप्पल ना पढ़ा के A से एप्पल इस तरह से स्कूल में पढ़ाया जाता है। तो आज हम देखेंगे फोनिक साउंड्स ऑफ लेटर। ए का साउंड होता है ए एप्पल। बी का साउंड होता है ब बैट। सी का साउंड होता है क कैट। आजकल स्कूल्स में बच्चों को इसी तरह से सिखाया जाता है से बच्चे फोनिक साउंड्स की मदद से आसानी से लेटर्स को पढ़ने सकते हैं। डी का साउंड होता है डॉग। ई का साउंड होता है ए का साउंड होता है एप्पल। ई का साउंड होता है एग। एफ का साउंड होता है फैन। जी का साउंड होता है गोट। इस तरह से आप बच्चों को सिखाइए। एच का साउंड होता है हैट। आजकल स्कूल्स में बच्चों को इसी तरह से सिखाया जाता है जिससे वो 2 लेटर वर्ड 3 लेटर वर्ड आसानी से पढ़ सकते हैं। ई का साउंड होता है ई, छोटी ई, इंक। जे का साउंड होता है जोकर। के का साउंड होता है क। सी का साउंड भी क होता है, हमने देखा है सी का साउंड भी क होता है, के का साउंड भी क होता है काइट। इस तरह से बच्चों को पढ़ाइए जिससे वो लेटर्स को आसानी से पढ़ सके। एल का साउंड होता है लायन। एम का साउंड होता है मैंगो। फोनिक साउंड्स की मदद से बच्चे लेटर्स को आसानी से पढ़ सकें। एन का साउंड होता है नेस्ट। ओ का साउंड होता है ऑरेंज। एक्चुअल में मैं इस फोनिक साउंड के थ्रू मैं बच्चों के लिए रीडिंग की सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ, जिसमें ही फर्स्ट स्टेप है फोनिक साउंड। बच्चों को रीडिंग सीखने के लिए सबसे पहले लेटर्स के फोनिक साउंड्स आना बहुत ज़रूरी है, तो आप बच्चों को फोनिक साउंड ज़रूर सिखाएं। पी से पैरट। क्यू का साउंड होता है क्वीन। आर का साउंड होता है रैबिट। एस का साउंड होता है सन। इस तरह से। टी का साउंड होता है टाइगर। मैं ये सीरीज स्टार्ट कर रही हूँ बच्चों के लिए, रीडिंग सीरीज, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यू का साउंड होता है अम्ब्रेला। यूपी अम्ब्रेला। वी का साउंड होता है वैन। डब्ल्यू का साउंड होता है
इसमें थोड़ा ह का साउंड आता है, वॉच। एक्स का साउंड होता है कुस, एक्स रे। वाई का साउंड होता है याच, याक। जेड का साउंड होता है ज़ीब्रा, जिप। इस तरह से आप बच्चों को फोनिक साउंड ज़रूर याद करवाएं, जिससे वो 2 लेटर्स पर 3 लेटर वर्ड को आसानी से पढ़ सकें। और अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आगे वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।